नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित तिवारी आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल नॉलेज एकेडमी बाई रोहित सर में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लगातार अच्छी चल रही होगी। आज सभी के लिए खुशखबरी और बहुत ज्यादा आप लोगों ने इंतजार किया और वो इंतजार अब हुआ खत्म। वो इंतजार था यूपी ट्रिपल एससी जूनियर असिस्टेंट 1262 की टाइपिंग के रिजल्ट की। ध्यान दीजिएगा, यहां पर कोई कट ऑफ नहीं हुई है। क्या रिजल्ट आया है कि आप जो भी टाइपिंग में पास हुए हैं, सभी को डीवी देने का मौका मिलने वाला है। डीवी देने के बाद फिर एक फाइनल कट ऑफ आएगी, उसमें जो पास होगा सभी को नौकरी मिलने वाली है। तो ध्यान दें, जिन व्यक्तियों का टाइपिंग रिजल्ट आ गया है जल्दी जल्दी देख लें। जिनका हो गया है उन सभी को शुभकामनाएं, और जिनका नहीं हुआ है वो परेशान ना हो, मायूस ना हो, अगले एग्जाम की तैयारी करें। आप लोगों ने बहुत ज्यादा मेहनत करी, आपने टाइपिंग दी, यही बहुत बड़ी बात होती है। आप ये समझ लीजिए, अगर आप टाइपिंग नहीं कर पाए कोई बात नहीं, आप टाइपिंग में फेल हो गए कोई बात नहीं, कम से कम आपको मेंस देने का मौका तो मिला। बहुत सारे छात्र ऐसे थे जो मेंस दिए और क्वालिफाई नहीं हुए टाइपिंग के लिए ही। तो वो क्या करें, आप कम से कम टाइपिंग तक पहुंचे तो आगे आने वाली वैकेंसी है 5512 की, उसका भी एग्जाम डेट बहुत जल्द आने वाली है। तो आप ये समझ लीजिए, आप टाइपिंग दे चुके, आपके पास एक एक्सपीरियंस हो गया कि मैंने टाइपिंग दी है। अब यहां से अंदाजा लगाइए कि मैं फेल क्यों हुआ हूं, मैं टाइपिंग में कहां पर पीछे रह गया हूं। तो अब इसका एनालिसिस करके आपको अगले एग्जाम की तैयारी करनी है। अब आपको ऐसे बैठना नहीं है। अगर आपने 5512 की वैकेंसी, 3284 की वैकेंसी का फॉर्म भरा हुआ है तो आप अपनी टाइपिंग कंटिन्यू करते रहें। उम्मीद करते हैं आप सभी का सिलेक्शन उन वैकेंसी में जरूर हो जाएगा। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये वैकेंसी थी, ये वैकेंसी 2022 की थी, ठीक है। इसमें से कुल पद थे 1262। कितने पद थे? 1262 पद है। कितने पद है? कुल 1262 पद, ठीक है। लिखित परीक्षा हुई थी और ये परीक्षा मान लीजिए 15,174 परीक्षार्थियों को टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, शॉर्ट में मैं बता दूं आपको कि टोटल टाइपिंग के लिए बुलाया गया था 15,174 लोगों को टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। टाइपिंग हुई, टाइपिंग के बाद में अब ये बताने की जरूरत नहीं कि कहां टाइपिंग हुई थी, ऐसा कुछ नहीं पता करना है आपको। आप टाइपिंग दी है तो आपको सारी चीजें पता होंगी। टाइपिंग देने के बाद यहां पे देखा गया कि यहां पढ़ना जरूरी है कि प्रश्नगत टंकत परीक्षा के लिए आर्य घोषित उक्त 15,174 अभ्यर्थियों में से 8,956 अभ्यर्थी परीक्षा में उपस्थित हुए। 15,000 में 8,000 लगभग अभ्यर्थी उपस्थित हुए। आपको बताया जा रहा था कि लगभग 8 से 9,000 परीक्षार्थी उपस्थित है, ठीक है, और 6,000 परीक्षार्थी अनुपस्थित था, ठीक है। आयोग द्वारा टंकन परीक्षा हेतु उपस्थित 8,956 अभ्यर्थियों में से 4,613 अभ्यर्थियों को परीक्षा में सफल कराया गया है। 8,956 अभ्यर्थियों में से कितने अभ्यर्थी पास हुए हैं? टोटल अभ्यर्थी पास हुए हैं 4,613। अब इन 4,613 अभ्यर्थियों की डीवी होगी। डीवी के बाद एक कट ऑफ जारी की जाएगा। कट ऑफ जारी करने के बाद सिर्फ 1262 को लिया जाएगा। तो आप जितने 4,613 लोग हैं सभी लोग अपने डीवी की तैयारी करें। और जिनका इसमें नहीं हुआ है, ये जो हमारे छोटे भाई छात्र हैं, छोटे भाई हैं, बहन हैं, जिनका भी इनमें असफल हुए हैं, तो आप निश्चिंत रहें, आपकी अगली जो वैकेंसी होगी आपका उसमें जरूर होगा। निराश होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आप लोगों ने बहुत मेहनत करी, हम आपके साथ जुड़े रहे, हमने देखा किस प्रकार आप लोगों ने मेहनत करी। आप लोगों ने जी जान लगा के मेहनत करी टाइपिंग के लिए। कोई बात नहीं, नहीं हुआ, निराश ना हो, ठीक है। इस प्रकार ये रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। ये रिजल्ट आ चुका है। सभी लोग जाकर के अपना रोल नंबर चेक करें, देखें हमारा सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। अगर हुआ है तो डीवी की तैयारी करें और डीवी के साथ साथ में अपने अगले जो एग्जाम है उसकी भी तैयारी करते रहें। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है वो निराश ना हो, परेशान ना हो, अगले एग्जाम की तैयारी करते रहें। ये सीख लें कि हमने टाइपिंग में कहां गलती करी। हर एक पड़ाव आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। ऐसा नहीं है कि अभी अभी बहुत पड़ाव बाकी है। और आप लोगों के अगर कुछ मन में ये आ रहा हो कि किस प्रकार हम फेल हो गए, ऐसा मत सोचें। आप असफल हुए, असफल हुए, आपसे कोई, आप किसी को कुछ मत कहिए।
आप उनसे कुछ मत बताइए, आपको सफाई देने की जरूरत नहीं है। आप अगर पॉइंट 1 से फेल हैं तो भी फेल माने जाएंगे, अगर पॉइंट 1 से पास है तो आपको पास माना जाएगा। आप फेल हैं तो आपको कोई अच्छा बोलने वाला नहीं है, अगर आप पॉइंट 1 से पास हैं तो भी पास माने जाएंगे, तो भी अच्छे माने जाएंगे, आप टॉपर हैं तो भी अच्छे माने जाएंगे, क्योंकि आपके पास नौकरी है। तो परेशान ना हो, निराश ना हो, सभी लोग अगले एग्जाम की तैयारी करें। साथ में आप ये देखें, आप अपने आप को सोचें कि मैं कहां पर फेल हुआ, कैसे फेल हुआ हूं, ये गलती दोबारा ना हो। तो रिजल्ट का इंतजार खत्म, आप सभी निश्चिंत होकर के अगले एग्जाम की तैयारी करें। ये चीजें अब आज से 1262 की टाइपिंग का सब कुछ, और आपकी अब डीबी की तैयारी करना है। ठीक है, डीबी की तैयारी करनी है। अब आपके दिमाग में ये नहीं आना चाहिए कि मैंने इतनी लाइन टाइप करी थी, मैंने ये हुआ था, मैंने वो हुआ था, ऐसा हुआ होगा, वैसा हुआ होगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। 30 हाँ, जो इनका रिजल्ट आया है, ये सभी छात्र टाइपिंग में पास हुए हैं, इसीलिए डीबी को जाएंगे। यहां पर कोई कट ऑफ जारी नहीं हुई है, इसके टाइपिंग के लिए कोई कट ऑफ जारी नहीं होती है। जो क्वालिफाई होता है सभी को डीबी में भेजा जाता है, वो बाद में कट ऑफ होगी, अभी कोई कट ऑफ नहीं है। जो पास हुए हैं, जो क्वालिफाई हुए हैं, उन सभी को भेजा गया है। अब ये मत सोचे कि 35 वाला गया है, जिनकी स्पीड 35 रही होगी वो गया है, 30 वाला नहीं गया, ऐसा कुछ नहीं है। जिनकी स्पीड हिंदी में 25 और इंग्लिश में 30 रही होगी, सभी क्वालिफाई हुए होंगे, सभी डीबी में गए होंगे। ठीक है, तो मैं अपनी बात को यह समाप्त करता हूं, आपसे हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन करता हूं, जो असफल हुए हैं वो निराश ना हो। आप लोगों ने बहुत मेहनत करी, यहां तक पहुंचे, यही बड़ी बात है। उनसे पूछिए जिनका टाइपिंग में सिलेक्शन ही नहीं हुआ था, वो क्या करें। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।